प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ ही देर में हरियाणा में देश की पहली हाइड्रोजन ट्रेन को हरी झंडी दिखाने वाले हैं। पीएम के दौरे को लेकर सारी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। जींद रेलवे स्टेशन के मेन गेट को सजाया गया है। रैली स्थल पर महिलाएं भी पहुंची और लोगों में काफी उत्साह देखने को मिला। बता दें कि यह ट्रेन जींद से पूरा वीडियो देखने के लिए डाउनलोड करें दैनिक भास्कर ऐप।